दोस्तों, यह काला बिल्ला बैंक से पैसे चुराता है और अपनी मोटरसाइकिल पर बैठकर भाग जाता है। फिर वह फ्लिपकार्ट पर बैठता है और शराब पीकर गाड़ी चलाने लगता है। सामने से आ रही दादी को टक्कर मार देता है, जिससे दादी को बहुत चोट लग जाती है। दादी को तुरंत अस्पताल में भर्ती किया जाता है और इधर काला बिल्ला भाग जाता है। जैसे ही नन्ही बिल्ली को यह पता चलता है, वह अपनी दादी के लिए जोर जोर से रोने लगती है। दादी नन्ही बिल्ली को बताती है कि उसे काले बिल्ले ने टक्कर मारी थी। तब यह सुनकर नन्ही बिल्ली अपनी दादी का बदला लेने का फैसला करती है और काले बिल्ले को ढूंढने निकल पड़ती है। तभी वह देखती है कि काला बिल्ला एक और बैंक में चोरी कर रहा है। दादी की बात नन्ही बिल्ली को याद आ जाती है और वह चोर को पकड़ने के लिए सड़क पर एक जाल बिछा देती है। जैसे ही काला बिल्ला पेड़ के नीचे बैठता है, नन्ही बिल्ली तुरंत जाल फेंककर उसे पकड़ लेती है और पुलिस को बुला लेती है। दोस्तों, अगर आप भी अपनी मम्मी से प्यार करते हैं तो एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। कमेंट में अपना नाम जरूर बताइए।